अंतरिक्ष में शून्य में ध्वनि नहीं हो सकती, क्योंकि वहां ध्वनि के लिए आवाक होना चाहिए। विश्व का सबसे भारी तत्व ऑस्मियम है, जिसका भार 22.59 ग्राम सेमी 3 है। एक मनुष्य के शरीर में जल का 60% हिस्सा है, जिसमें हजारों खांसी और लगभग 40 लीटर खून होता है। चंद्रमा पर खोजी गई पहली प्रधानमंत्री इंडिया की विक्रमादित्य ने चंद्रयान-2 मिशन के जरिए किया था। सूरज की ऊर्जा एक द्विस्तरीय प्रक्रिया के माध्यम से उत्पन्न होती है, जिसमें हाइड्रोजन को हीलियम में बदला जाता है। हड्डियों में चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त स्टेंट्स एक चमकदार वैज्ञानिक उपयोग हैं, जो रक्त संचार में सुधार करते हैं। विज्ञान के अनुसार सबसे पुराना जीवाश्म है 3.5 अरब वर्ष पुराना बैक्टीरिया है, जो ऑस्ट्रेलिया से मिला।